हेलो दोस्तों। आज मैं आपको टेनर जी के बाद में कोई एक वो जो अपना साउंड का जो नॉइज साउंड होता था उसका उसको हम कैसे सिंगल करें इसके बारे में हम आपको बताएंगे। अच्छा, तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना और दाएं के बाद हम बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आपको मेरा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए मिलेगा। आपको पहले जाना है सेटिंग में जाकर आपको जाना है एक्सेसिबिलिटी जाकर आपको जाना है मोनो ऑडियो कॉम्बाइन चैनल व्हेन प्लेइंग ऑडियो, इसको आप ऑन कर देना है। तो इसके बाद में देखोगे आपका साउंड नॉइज नहीं आएगा। ये देखो, यहाँ मिलेगा घर सजाने का मुश्किल से मुश्किल हर सामान। देखा? Amazon इंडिया के। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को प्रेस कर देना। थैंक यू।